और ठीक है भाई। हाँ ठीक है। भाभी कहाँ दिख नहीं रही? पुगरी हो कहीं है। भाभी जी। जी देवर जी। अरे भाभी चाय बनाती लाइए, जुकाम लग रहा है। मकासी चाय पत्ती गेर लाइए, जो गला चीरती सी चली जा। एक काम करिए, एक कप में बल्ब फोड़ लाइए और ऊपर तक लिए चाय का गला छोड़ पिछवाड़ी छुल जागी।